है दोस्तों, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। दोस्तों आज हमारे पास एचपी का लेजर जेट 1020 प्रिंटर आया हुआ है। इसमें प्रॉब्लम क्या रही है वो मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। आवाज़ आ रही है। इस प्रकार की प्रॉब्लम या तो मोटर की हो सकती है या फिर कोई गरारी की हो सकती है। तो इसको फेस देखने के लिए कि हमें इसमें प्रॉब्लम क्या है, पूरे प्रिंटर को ओपन करना होगा और एक साइड को ओपन करना होगा। जो गरारी वाली होती है वो मोटर वाली होती है, उसी साइड को ओपन करना होगा। ठीक है, उस साइड को ओपन करके हम देखेंगे, हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कौन सी गरारी है या कौन सी प्रॉब्लम आ रही है। अगर इस प्रकार की आवाज़ आती है तो गेयर गेयर जो होता है गेयर, उसमें ही प्रॉब्लम आती है। ऑलमोस्ट गेयर में बहुत सी गरारियाँ होती है, कौन सी गरारी ख़राब होती है कौन सी गरारी नहीं ख़राब होती है वो भी हम जानेंगे। ये जो इस साइड का पैनल होता है, इस साइड के पैनल में हम देखेंगे कि कौन सी, सबसे पहले यही पैनल खोलेंगे और चेक करेंगे कि कौन सी गरारी है और कौन सी गरारी नहीं है कि ख़राब हो चुकी है। वो मैंने पैनल खोल चुका हूँ। ये यहाँ पे कुछ स्क्रू होते हैं, स्क्रू, और एक यहाँ पे लॉजिक बोर्ड होता है। तो इस लॉजिक बोर्ड को भी आपको रिमूव करना है। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप है, कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है इसमें। हम हल्के से, देखिए मैंने बॉक्स को खोल लिया है। ठीक है, अब देखना है कि इसमें कौन सी प्रॉब्लम है, कौन सी गरारी आ रही है। ये देखिए, ये जो मोटर वाली गरारी है वो एकदम से घिस गई है, यानी इसके जो वो गेयर है, जो दांत है, ये जो भी है, रैंक है वाली, वो एकदम से घिस गई है, जिसकी वजह से ये ग्रिंग ग्रिंग आ रही है और ये जो पूरे गेयर को वो घुमा नहीं रहा है। ठीक है, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। हो सकता है इसकी वजह से ये गरारी भी ख़राब हो जाए। अगर आप बार बार चलाओगे तो ये क्या है कि घूमेगा, और घूमेगा तो ये से अटैच में है तो ये इसको भी ख़राब कर देगा। तो सबसे पहले हम इसी गरारी को निकालेंगे। गरारी को निकालने के लिए सबसे पहले ये आगे वाले पैनल को ओपन करेंगे, स्टेप बाय स्टेप ओपन करेंगे। इसके बाद देखेंगे, ये देखिए, इसको आप हल्का सा, इसमें कोई भी पेंच हो या पेंचकस हो या कोई भी हो, हल्का सा आप अंदर डाल के ऊपर करोगे ना तो ये ओपन हो जाएगा। तो कोई इसमें बड़ी समस्या नहीं है, ये तो हो जाएगी। देखिए हो गया ओपन। ठीक है, इसको बाद हम ये जो आगे का जो पैनल है ये हो दीजिए। ये देखिए यहाँ पे कुछ स्क्रू होते, एक और दो, तीन तीन स्क्रू है, तीन तीन स्क्रू को ओपन करना होगा। इसको थोड़ा सा साफ भी कर लेना है आपको, क्योंकि ये बहुत ही कम रूप में खुलता है। यहाँ पे एक लेज़र होता है जिसकी वजह से जो प्रिंटिंग होती है वो क्लियर होती है। ठीक है, ये तीन स्क्रू है, तीनों स्क्रू को खोल लेंगे हम। खोलने के बाद यहाँ पे देखिए, एक तो ये जो ब्लैक बॉक्स है वो लेज़र होता है और ये साइड में लगी हुई है वो मोटर होती है। तो जैसे कि ये यहाँ पे जो मैंने उंगली लगा रहा हूँ वहाँ पे एक लॉक होता है, तो उसको आपको पेंचकस से आपको हल्का सा पुश पुश करना है आगे की तरफ, ताकि ये लॉक निकल जाए। आपको हल्का सा पेंचकस से ना पुश करना है आगे को, ताकि ये लॉक है ना अनलॉक हो जाए। ये लॉक होता है नीचे से। तो ठीक है, आपको हल्का हल्का सा आपको इसको ओपन करना है। अगर आप पहली बार कर रहे हो तो आपको थोड़ा सा ध्यान में रख के करना होगा। ठीक है, अब ये आ गया हमारे पास बोर्ड है, ये इसके पास वाली है ये मोटर, जो इसी मोटर को वजह से ये जो पूरे गियर को घुमाती है, पूरे सिस्टम को, जैसे जो भी गरारी है वो इसी की वजह से घूमती है। ये हमारा है लेज़र गार्ड, और इसको हमने निकाल लिया है। ठीक है, आपको बस दो स्क्रू निकालने हैं, दो स्क्रू ओपन करके इसको निकाल लेना है। निकालने के बाद आपको उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद क्या होती है कि यह गरारी को हम चेंज करना होता है। तो चेंज करके हम देखते हैं। चेंज करने के बाद इसको क्या होती है, ये देखिए, इसकी शेप पूरी तरीके से ख़राब हो चुकी है। ये अब हमने नई वाली गरारी इंस्टॉल कर दी है। देखिए, ये मैंने नई वाली इंस्टॉल कर दी है। नई वाली इंस्टॉल करने के बाद हम चला के देखेंगे। ये आपको गरारियों को ध्यान रखना है कि कौन सी गरारी कहाँ से निकालिए। एक बार आप फोटो या वीडियो ज़रूर बना लें, मैं आपसे सजेशन करूँगा, ताकि आपको पता रह सके कि कौन सी गरारी कहाँ की तरफ से, क्योंकि अगर आप फर्स्ट टाइम खोल रहे हो तो आपको पता नहीं कि कौन सी गरारी किस तरफ है। ठीक है, तो उसके लिए आपको ये जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग को भी ध्यान बहुत से रखना है। अगर कोई भी स्प्रिंग निकलती है तो आपका जो प्रिंटर है वो सही तरीके से वर्क नहीं करेगा। ठीक है, हो सकता है पेज फंसाने लग जाए। चलो, मैंने सभी को पार्ट को असेंबल कर दिया है। ठीक है,
अब हम चेक करेंगे कि क्या ये आवाज़ कर रहा है या नहीं कर रहा है, किस प्रकार की आवाज़ आती है या नहीं आती है। देखिए इसकी आवाज़ आने लगी है अच्छी तरीके से, और ये गरारी वर्क कर रही है। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छी तरीके से। ये देखिए एकदम ये साउंड एक अच्छी तरीके से आने लग गया है। इसका मतलब ये है कि ये जो साउंड आ रहा है एकदम प्रॉपर वर्क हो गया है। अब हम आप प्रिंटिंग निकाल के भी चेक कर सकते हो।